मित्रों नमस्कार, सिद्ध आयुर्वेद चैनल पर आपका स्वागत है। आज फिर मैं एक महत्वपूर्ण नुस्खा आपको देने जा रहा हूँ। पुरानी खांसी, जिद्दी खांसी, जिसके आप अनेक उपचार कर चुके हैं और वो ठीक नहीं होती, तो आज ये घरेलू नुस्खा, बहुत महत्वपूर्ण नुस्खा मैं आपको देने जा रहा हूँ। इसमें शामिल है 3 इंग्रेडिएंट, 3 द्रव्य, जिसमें सबसे पहले आपको लेना है साबुत हल्दी। हल्दी वही जो हमारे घर में रसोई में काम आती है, वही साबुत हल्दी आपको लेनी है। और दूसरा इंग्रेडिएंट है पीपल। पीपल किराना शॉप में मिल जाता है। ये लंबी लंबी इसकी लड़ी सी आती हैं, रफ होता है, ऊपर से काले रंग का होता है। जो मसालों में प्रयोग किया जाता है वही पीपल है। और तीसरा इंग्रेडिएंट है फिटकरी। इन तीनों को बराबर मात्रा में ले लीजिए और सबसे पहले एक लोहे का तवा जिस पर हम रोटी पकाते हैं उसको हीट पर रख के गर्म कर लीजिए और फिर हल्दी की गांठें उसके ऊपर डालिए। उनको पलटते रहिए। जब वो ऊपर से हल्की हल्की काली या भूरे रंग की हो जाएंगी, ब्राउन कलर की हो जाएंगी, तो उनको उतार लीजिए। समझ लीजिए वो पक करके तैयार हो गई है। दूसरा इंग्रेडिएंट, उसके पश्चात उसी के ऊपर पीपल डाल दीजिए और हीट को थोड़ा कम कर दीजिए। तो इनको भी अलटते पलटते रहिए। जब चटचट की आवाज़ आनी शुरू हो जाएगी तो उस समय इनको उतार लीजिए। इनको ज़्यादा भूनना नहीं है, हल्का गर्म करना है। चटचट की आवाज़ आ जाएगी, इनको नीचे उतार लीजिए। इसके पश्चात फिर हीट को तेज करके फिटकरी के छोटे छोटे टुकड़े करके तवे पर डाल दीजिए। तो आप देखेंगे उसमें बुलबुले जैसे उठेंगे, बबल्स निकलेंगे और पूरा पानी फिटकरी का जल जाएगा। उसके बाद हीट को कम कर दीजिए और धीरे धीरे इस पानी को फूकने दीजिए। तो सफ़ेद फिटकरी की भस्म आपको तवे पर प्राप्त हो जाएगी। उसको खुरच करके नीचे उतार लीजिए। इन तीनों द्रव्यों को अब आपको कूट पीस कर महीन चूर्ण तैयार करना है और महीन चूर्ण तैयार करके इसको आप सुरक्षित एक शीशी में रख लीजिए। बहुत महत्वपूर्ण औषध आपकी तैयार हो गई है। बच्चा हो, बूढ़ा हो, जवान हो, स्त्री हो, पुरुष हो, सभी की खांसी, किसी भी प्रकार की खांसी क्यों ना हो, जिद्दी खांसी, सूखी खांसी, बलगमी खांसी, इसमें फिटकरी का अंश होने के कारण ये फेफड़ों में जमे हुए बलगम को, कफ को बाहर निकालकर फेंक देता है और गले में खराश जो होती है उसको भी ये ठीक कर देता है। आपको केवल 1 ग्राम की मात्रा 2 चम्मच शहद में मिला करके धीरे धीरे चाटना है। बच्चों को आयु अनुसार कम मात्रा में आप इसे प्रयोग करा सकते हैं। तो इस प्रकार से इसको दिन में 3 से 4 बार आप प्रयोग करें। आप देखेंगे आश्चर्यजनक परिवर्तन आपके स्वास्थ्य में आएगा। खांसी 3 दिन के अंदर पूर्ण रूप से समाप्त हो जाएगी। और यदि किसी को जीर्ण खांसी का रोग है, पुराना रोग है, तो इसको और 2-4 दिन आप प्रयोग कर सकते हैं। कोई इससे साइड इफ़ेक्ट नहीं है, किसी प्रकार की कोई हानि नहीं है। आप इसका निरंतर लाभ उठाते रहें और भाइयों बहनों चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करते जाइए ताकि ये महत्वपूर्ण नुस्खे आपको प्राप्त होते जाएं और आप इनका लाभ उठाते रहें। और वीडियो को लाइक भी किया करें, शेयर भी किया करें। इसी से हमारा उत्साहवर्धन होता है और आयुर्वेद का भी निरंतर प्रसार होता रहता है और सभी भाई बहन, सभी देशवासी इनका लाभ उठाते रहते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।